मतलब ये है ना, पूरा शरीर में मतलब झिमझिमाता है, जैसे पिपरी चलता है वैसे टाइप का। कहाँ से कहाँ तक? कभी आता है, कभी इधर आता है, कभी इधर। दोनों हाथ में है? हाँ, दोनों हाथ में। इधर में दिखा, ये इधर दर्द भी है? हाँ, ये भी दर्द करता है, कभी हीटिंग होता है ये वाला। ये वाला दर्द है ना? हाँ, ये वाला, ये वाला हड्डी है ना, कभी इधर हो जाता है। दिखा, इधर उधर भाग जाता है। हाँ। हाँ, कब से है ये? वही तो जब से हुआ ना, पहले नस को ऊपर खींचता था, हाँ तो उस दिन कुछ एक महीना बाद ऐसा झिनझिनी जैसे लगने लगा। हाँ। और ये वाला हड्डी लगभग में कितना साल हो गया? हो गया, नहीं बोला, दूसरा लॉकडाउन था 2 साल? अच्छा 2 साल हो गए। 2 साल नहीं, ज्यादा हो गया, दो। 4 साल में? हाँ। अच्छा, इसके पहले इलाज करवाए कहीं? हाँ, गया था एक बार, आशा बिहार है ना, हाँ। उधर भी गए हैं, तो नहीं ठीक हुआ मतलब। नहीं ठीक हुआ? चलिए ठीक है, हम लोग देखते हैं अभी करके, है ना, ट्रीटमेंट। ठीक। आइए। यहाँ दर्द है? यही ना? ये वाला भी? इधर से सही है ना। हाँ, यही वाला था, यही वाला, यही वाला। ये वाला, ठीक। इधर से। ये वाला पूरा जाता है दर्द? और इसमें भी आता है क्या? हाँ, सुन लिया। इसमें भी आता है ना? पैर में भी जाता है। दोनों पैर में जाता है? यहाँ दर्द है? हाँ हाँ। ये वाला, ये वाला दर्द है, छोड़ो। हाँ, वही देख रहा हूँ मैं, ये वाला है प्रॉब्लम आपका, ठीक है? ये वाला, बाप रे, यहाँ तो बड़ा गड़बड़ हो गया तुम्हारा, अभी तक सेट नहीं हो पाया है ये, सेट हो जाएगा ये। L4 L5 का भी प्रॉब्लम है आपका, C3 4 का भी प्रॉब्लम है आपका, 5 का भी प्रॉब्लम है, C6 से तक का प्रॉब्लम है आपका। एकदम ढीला छोड़ दिया, हाथ सीधा करो एकदम। एकदम ढीला छोड़ देना, ठीक है? बॉडी को लंबा सांस लो, छोड़ो। लंबा सांस लीजिए ना, कुछ नहीं करना आपको, कुछ नहीं करना, हम कर लेंगे, ठीक है? लंबा सांस लो, छोड़ो। सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। चलो मेरे तरफ करो तो ऐसे रहना, ठीक? एकदम बॉडी को ढीला छोड़ दो। एक बार लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो। ले रहा है तुम्हारा, लेकिन वो पूरा ले नहीं रहा। एक बार लंबा सांस लो, छोड़ो, ऐसे ऐसे लेना, ठीक है? एक साइड से कम नहीं जाते, ठीक है? लेना सीधा, सीधा हो जाओ, और सीधा हो जाओ, और ऊपर जाओ, और ऊपर जाओ। हाँ, पैर सीधा कर दो। देखो पैर छोटा बड़ा हो गया तुम्हारा। हाँ, ये वाला बड़ा हो गया, ये वाला छोटा हो गया। देखो
हो गया? लंबा सांस लो एक बार, छोड़ो। हड्डी इधर उधर होता है बोलने वो हो जाएगा ठीक। लंबा सांस लो, छोड़ो। एकदम फलहार ज्यादा 8 दिन मन रहते हैं 8 दिन मन रहते हैं अली कड़ी एकदम सीखना तो यहाँ पे लोग लेके रहना पड़ेगा गिला छोड़ दो, ठीक है। लंबा सांस लो, छोड़ो। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। सांस वगैरह को अभी रुक जाओ। हाँ, लंबा सांस लो, छोड़ो। लंबा सांस लो, छोड़ो। ठीक हो? छोड़ो, थोड़ा दिया। ये वाला है। कहीं के नाक खींचता है। हाँ, वही तो अब करना है। ये कभी वाला कहानी खत्म हो चुका है। अब टेंशन कहाँ दर्द है, कहाँ झुनझुनी है, बताओ। कैसा लग रहा है? ये ठीक ही मतलब झुनझुनी जाते है थोड़ा थोड़ा है। कहाँ? इधर जा रहा ये है वाला हाथ वाला? हाथ वाला ठीक ही है। हाथ वाला ठीक है। अभी कहाँ जा रहे हैं? इधर आता है। अभी रुक जाओ। इधर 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 देखो, ठीक है। ये वाला हाथ दो तुम, ये वाला हाथ दो मेरे को, ये वाला हाथ दो, ये वाला हाँ दो। अब देखो, कम से कम 3 सीटिंग लेना पड़ेगा तुमको। अभी देखो ऐसा ठीक ही है मतलब। समझे ना, मिनिमम 2 सीटिंग और करवाना है तुमको, ठीक है। अच्छा। आगे